सो हे गाइस, स्वागत है एक और नए वीडियो में। और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके व्हाट्सएप पे यहाँ पे कोई अगर आपको मैसेज यहाँ पे करता है और आपको यहाँ पे मैसेज का मतलब टोन नहीं आता है, यहाँ पे कोई सा भी साउंड नहीं करता, आपको पता नहीं चलता कि कोई आपको मैसेज किया है, तो कैसे आप उसे ठीक कर सकते हो। तो अगर आप अपना मैसेज का साउंड यहाँ पे सेट करना चाहते हो, वहाँ से मतलब रिमूव हो गया, तो कैसे आप सेट कर सकते हो। तो उसके लिए क्या करना है, आपको सबसे पहले यहाँ पे व्हाट्सएप में आ जाना है। ठीक है, व्हाट्सएप में आओगे तो आपको ऊपर में दिखता है थ्री डॉट पे, यहाँ पे देख सकते हो ऊपर में क्लिक करना है। थ्री डॉट पे जैसे ही क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पे सबसे लास्ट में दिखेगा सेटिंग का ऑप्शन, तो आपको यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक कर देना है। सेटिंग पे जैसे ही क्लिक करोगे तो फिर आपको यहाँ पे थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे तो नोटिफिकेशन का ऑप्शन यहाँ पे दिख जाता है, तो आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन पे क्लिक कर देना है। नोटिफिकेशन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो ऊपर में आपको दिख जाता है कन्वर्सेशन टोन्स, देख सकते हैं यहाँ पे प्ले साउंड फॉर इनकमिंग एंड आउट गोइंग मैसेज। इसके लिए आपको यहाँ पे अगर ये आपका बंद होगा तो इसको क्या कर देना है, इनेबल कर देना है। जिसके बाद आपको यहाँ पे जो मतलब मैसेज आएगा या फिर जाएगा तो उसके बाद आपका यहाँ पे साउंड करना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो मैसेज का अगर साउंड नहीं आ रहा था उसके बाद आपका यहाँ पे साउंड आना स्टार्ट हो जाएगा। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए क्या करना है, आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है।